नमस्कार दोस्तों, जय जवाहर, जय छत्तीसगढ़। आज मैं आप सभी के लिए एक न्यू व्लॉग लेकर आया हूं, जिसमें अभी मैं रायपुर स्टेशन से आज साउंड का एक्सपो है, उसके लिए निकल चुका हूं। और आज का जो एक्सपो है उसमें कौन कौन से ब्रांड का सेटअप लगा हुआ है, वह सभी सेटअप के बारे में वीडियो दिखाऊंगा। तो मेरे चैनल पर शुरू से लेकर पूरे लास्ट तक बने रहिए। मैं सभी साउंड और सभी ब्रांड के साउंड को सुनाऊंगा और उसके बाद प्रत्येक सामान है उस सभी सामान के प्राइस रेट को आप सभी को बताते जाऊंगा, तो मेरी वीडियो को आप मिस न करेंगे। और यह हम पहुंच चुके हैं एक्सपो के महादेव घाट के पास। यहाँ पर थोड़ी सी साउंड सुनाई दे रही है, जहाँ आप सुन सकते हैं एक्सपो की आवाज़ आ रही है। डीजे एक्सपो का एंट्री गेट था एक्सपो के। आइए अंदर जाके देखेंगे क्या क्या है। यहाँ GSS का बोर्ड लगा हुआ है। यहाँ पर लिखा हुआ है GSS प्रोफेशनल, जो कि पिछले साल धमाकेदार ब्रांड लेकर आया था। और यहाँ पर अंदर पहुँच चुके हैं। सीरीज स्टार्ट होने वाली और यहाँ अंदर जाने के लिए साउंड एंड लाइट एक्सपो में आए हुए सभी मेहमानों का बहुत बहुत स्वागत, वेलकम, सत्कार आप सभी का। और अब ऑफिशियली हम शुरू करने जा रहे हैं इस सीरीज को, जहां पर एक काफी भीड़ उमड़ी हुई है। भाई के साथ सबको पार्टी करना, धवल भाई के साथ सबको पार्टी करना, अल्ताफ भाई के साथ। और तुम लोग बोलते डिस्को रैप, असल बोलते इसको रैप। हम मिस नहीं करते, अगर हम मिस नहीं करते। क्लब में एंट्री मारे बाउंसर चेक नहीं करता। एक टेबल नहीं है जो रिस्पेक्ट नहीं करता। झुंडा तेरा भाई वन स्टेप नहीं करता। Close your eyes and feel the vocal. श्री राम विराजेंगे जन्मभूमि में, सदियों का तप पूर्ण होगा। हर गांव गली से न हो आहुति, महायज्ञ सफल कैसे होगा। श्री राम विराजेंगे जन्मभूमि में, सदियों का तप पूर्ण होगा। हर गांव गली से न हो आहुति, महायज्ञ सफल कैसे होगा। जय रघुनंदन सीताराम, दशरथ नंदन जय श्री राम। जय रघुनंदन सीताराम, दशरथ नंदन जय श्री राम, जय हनुमान। सबसे पहले लाने वाला चल रहा है इस बार GSS जो है नए रंग के साथ अपने ब्रांड को लाया है। और मैं सभी टॉप के ब्रांड को दिखाऊंगा।
कि मैं कंपेयर लेकर साउंड का टेस्ट कराऊंगा। मैं सभी के साउंड को अनेक ब्रांड में समृद्धि सेटअप है, एक प्लस है, ESS है, शार्प ऑडियो है, अनेक प्रकार के ब्रांड हैं जिसमें आपको अच्छा लगे तो ब्रांड से कोई भी टॉप बेस्ट ले सकती हैं। यह समृद्धि ऑडियो का सेटअप है जो कि स्पीकर में था। यह ट्रिपल एच का है जो कि ड्यूल में लाया है और इसमें रॉक्सी का सॉरी अब ए प्लस की तरफ आ गए। ए प्लस का काफ़ी ज़बरदस्त लग रहा है, ब्लू बेस जैसे लग रहा है। और यहाँ पर हम मास्फेट की कैसे वायरिंग क्या पावर एम्पलीफायर का यूज करते हैं उसको दिखा रहा हूँ। आप कई ट्रिपल एच का कर रहे हैं तो कोई ए प्लस मास्फेट का यूज कर रहे हैं, पावर डिस्ट्रीब्यूटर का प्रयोग कर रहे हैं। अलग अलग सेटअप वाले अपने हिसाब से अलग अलग पावर एम्प का प्रयोग कर रहे हैं। तो आप इसी अनुसार से आपके बजट के अनुसार आप इस तरह के सेटअप खड़े कर सकते हैं। और यहाँ पर तो हम एक ही मिक्सर से काम चला लेते हैं तो अनेक प्रकार के क्रॉस और डिस्ट्रीब्यूटर लगे हुए हैं। और सिक्योरिटी भाई और हम ओजा ब्रांड की तरफ जा रहे हैं जहाँ पर अनेक प्रकार के ब्रांड सेटअप में सेलर वहाँ पर उपस्थित हैं और सेलिंग पॉइंट पर पहुँच चुके हैं जहाँ पर यह सामने में SM प्रोफेशनल और ओजा का लोगो दिखाई दिया। और यहाँ 80 प्रो ब्रांड में चले गए हैं। आप वीडियो को मिस न करें। एम्प से लेकर पावर एम्प तक, स्पीकर से लेकर ऑल मिक्सर तक के प्राइस लिस्ट के साथ मैं यह वीडियो लेकर आया हूँ। तो आप वीडियो को एक भी सेकंड मिस न करें क्योंकि एक सेकंड में प्रत्येक वीडियो में सभी पावर एम्पलीफायर, मास्फेट, बेस सभी का रेट प्राइस लिस्ट मैं दिखाया हूँ। तो आप वीडियो को मिस न करें। और यह ओजा ब्रांड का है जो कि पहली बार सब ऊपर लेकर आया है। और 1500 कितना है प्राइस मैंने पूछा तो इसका प्राइस नहीं बताया गया, अभी सस्पेंस है। काफ़ी हेवी मैग्नेट है, देखने से उठाने में भी काफ़ी वजन है। अकेला तो मैं उठा ही नहीं पा रहा था। रेट भी नहीं दिख रहा है भाई इसका। AWX 300 ऑफ है, ये सब ऊपर है। 810 का टॉप है, इसका रेट आप देखेंगे हाई फाई लग रहा है। रेट देखेंगे आप ध्यान से देखेंगे पॉज करके 66,500 इस बेस का। SWX 2600 का रेट है। 66,500 सिर्फ ड्यूल पैक का। और यह 1010 मॉडल है जो कि 70,000 पेयर है। और यहाँ लाइनर है जिसका रेट है 49,000 के करीब। और यहाँ फायर है, SM में है। यहाँ पर आप रेट लिस्ट देख सकते हैं। 51,085 है इस बेस का। और ऊपर वाले लाइनर टॉप का ये मॉनिटर है जिसका रेट है 15,000 के करीब है। और SM का है 29,000। काफ़ी रेट है, काफ़ी महंगा लग रहा है। और यहाँ पर हम एक और मॉनिटर का रेट है 28,000 ओजा में। आप देखकर समझ सकते हैं कि यह कितने वाट का हो सकता है। और यह स्टूडियो मास्टर का मास्फेट है, आप रेट देख सकते हैं। और यह ओजा का आप यहाँ पर रेट सभी चीज़ का रेट मैं स्पष्ट दिखाया हूँ, बोलने की ज़रूरत नहीं है। आप वीडियो को पॉज करके रोक करके देख सकते हैं।
क्योंकि इतना कम समय में सभी को कवर कर पाना मुश्किल है, इसलिए मैं क्लोज बारीकी से नज़दीक से रेट को बताने की कोशिश किया हूँ। तो आप सभी पॉज करके इस रेट को देख सकते हैं। यह सेम प्रोफेशनल का ब्रांड है, स्टूडियो मास्टर का ब्रांड है। इसके रेट को आप देख सकते हैं, ब्रांड भी दिखाया हूँ कितने वाट का है। आप पॉज करके प्रत्येक सामान की लिस्ट को देख सकते हैं। अंत तक बने रहिए, अंत तक बने रहेंगे तो सभी स्पीकर मिक्सर के रेट को मैं दिखाया हूँ। ये सेम का है, लगभग बहुत बड़ा मिक्सर है जिसका रेट करीब 70,000 के करीब था। ये 1300 हुजा लिस्ट है और यह 21,000 SW 1000 का। लगभग सभी स्पीकर का रेट मैं दिखाया हूँ दोस्तों, आप पॉज करके देख सकते हैं। 11,950 रुपये इस MB 900 का जो कि नया आया है, और MB 650 का 9,165, सॉरी 500 का है, 500 MB का है। 19,000 रुपये इसका। और प्रोमिक्स का है रेट लगभग 29,000, और इसका रेट है जो कि नया आया है उसका 61,100 रुपये है, जो कि अभी नया लॉन्च हुआ है। और P सीरीज 10.0 का है लगभग 96,000। आप देख सकते हैं रेट इतना बढ़ा हुआ है। और ये सेम प्रोफेशनल का ब्रांड है दोस्तों, आप थोड़ा सा पॉज करके देख सकते हैं, क्योंकि हर चीज़ को बोलकर बता पाना इतने कम समय में मुमकिन नहीं लग रहा है, क्योंकि वीडियो बहुत लंबा हो सकता है। इसीलिए मैं नज़दीक से लेने की कोशिश किया हूँ, बोलने में और लंबा हो सकता है वीडियो। प्रत्येक ब्रांड के यहाँ पर नाम और रेट लिखा हुआ है। एक दिन के लिए यह ऑफ़र रहता है 35,000 का भाव, और यह 85,000 रुपये रेट लिखा हुआ इस बेस का। 4 बेस आ जाएगा इसमें, और ये तो उस ब्रांड का टॉप है, और स्कूप बेस है जिसमें पेंजा का स्पीकर लगा हुआ है, और इसका रेट लगभग 1,20,000 है, जिसमें 2200 वाट के स्पीकर लगे हुए हैं। 4 सिंगल स्कूप 1,22,000 में आ जाएगा। नए नए ब्रांड के हैं। 16,500 इसका रेट, और DJ ऑडियो का 18,000, यहाँ U1 का 11,500, MX का 53,000। और मॉडल को देखकर आप इसके वाट भी जान सकते हैं। मुझे नहीं लगता कि मैं बता रहा हूँ, ठीक हो, मेरे से ज़्यादा आप लोग भी अच्छे से जानकारी रखते होंगे। और ये रॉक्सी का है, 9,000 इसका रेट है। और यह 16 चैनल मिक्सर है जिसका रेट 12,500, 14,000। और यह है कौन से ब्रांड का है मुझे दिखाई नहीं दे रहा है। और यह इसका रेट है 14,500 इस मिक्सर का। और रेडियो इसको कैबिनेट, सिर्फ यहाँ कैबिनेट का रेट है। और यहाँ पर और बहुत सारे ब्रांड, अच्छे अच्छे ब्रांड के स्पीकर। और देखते हैं आगे चलते हैं, आगे में क्या है। स्वीटन ब्रांड में आगे स्वीटन के लगभग सभी प्रकार के स्पीकर के प्राइस और मैं दिखाऊंगा, उसके वाट भी लिखे होंगे जिसमें आप देख सकते हैं। एक भी वीडियो मिस मत कीजिए, नहीं तो आपका रेट मिस हो जाएगा। यह स्वीटन कंपनी का है जो कि एस पावर में है। आप देख रहे हैं इसका रेट 1,680 रुपये, 5,650 रुपये, 428 में है। लगभग सभी का रेट लिखा हुआ है, आप देख सकते हैं। 200 वाट का 16 ओम में है। और
ये हैवी मैग्नेट में है, छोटे से छोटा 12 से नहीं 80 का भी। ये जायफर 7, 8, 9, 10 रेट देख सकते हैं 1,15,000 जायफर 10 का, और 99,000 जायफर 8 का, और 80,000 जायफर 7 का, 71,000 6 का, 62,000 जेट जायफर 5 का है, 89,000 जायफर 7 का था। लगभग काफ़ी रेट है। स्टेबलाइजर यहाँ पर सभी का रेट लिखा हुआ है। 10 kV का 11,800 रुपये है। 8 ऑन ब्रांड, जो कि काफ़ी डिजिटल मीटर टेम्परेचर मेजरमेंट करने के लिए दिया गया है। डिजिटल मीटर दिया गया है, जितना गर्म होगा उतना टेम्परेचर यहाँ पर शो हो जाएगा। और ये आ गए हम न्यू ब्रांड की तरफ, और चलिए चलते हैं कुछ नए ब्रांड में। इस वर्ष 80 Pro ने एक नया यूनिट लॉन्च किया जो कि 80 वाट का है। अभी टेस्ट तो नहीं किए, लेकिन लगता है कि कुछ होगा खास, तभी 80 वाट का बनाए हैं। और मिक्सर वाले ब्रांड में आ गए। स्ट्रेंजर का SXR का कितने चैनल का है? लगभग 12 या 16 चैनल का है। लगभग 16 चैनल का है। आप पॉज करके इसका रेट देख सकते हैं, जूम करके। मेरे वीडियो में प्रत्येक सामान का रेट दिखाया गया है। और यह नए कंपनी का लग रहा है, नए ब्रांड में लाया गया। स्टूडियो मैन का है, जो कि 44,000 इसका रेट है स्टूडियो मैन का। और यामाहा लग रहा है जो 24 चैनल का 90,000 इसका रेट है। काफ़ी महंगा आता है यह मिक्सर, लेकिन कुछ क्वालिटी रहता है तभी इतना महंगा आता है। और यह 1,66,000 इस मिक्सर का रेट है। एलन हेल्थ का है, जो कि विदेशी कंपनी है। शायद इसका मेड इन इंग्लैंड होता है। 4,13,000 और ये भी मिक्सर हो गया। 4 लाख का मिक्सर है दोस्तों। 4 लाख का मिक्सर कैसा होगा? एलन हेल्थ 4,13,875 रुपये का डिजिटल मिक्सर है, आप सोच सकते हैं। और यह DJ प्लस का है, 16 चैनल का मिक्सर है। और नेक्स्ट आइडियो भी नया लाया है मिक्सर। अभी लगभग सभी कंपनी ने नया नया। और यहाँ पर DJ प्लस का 550 मॉडल जो है 2300 रुपये का है। HF का रेट है 550 मॉडल। और ये नया मिक्सर लाया है। हर तरह की कंपनी नए नए मिक्सर ला रहे हैं। DT4 112, और इसका रेट है, आप जूम करके देख सकते हैं दोस्तों, लगभग 30,000 के करीब इसका रेट है, जो कि काफ़ी अच्छा सुंदर दिखाई दे रहा है। रंग बिरंगी लग रहा है इस बार तो मिक्सर। देखने को नए नए आइटम देखने को मिल रहे हैं। पता नहीं अब इसका क्वालिटी कैसे है, वो हमें यूज करेंगे तभी पता चलेगा। और बड़े बड़े मिक्सर भैया लोगों के दुकान में हम अंदर की तरफ बढ़ गए हैं। और डायनाटेक, डायनाटोन का नया नया माइक आया है। एक चैनल से लेकर पूरे 16 चैनल 32 चैनल तक का मिक्सर यहाँ उपलब्ध है। और के छोटे छोटे पार्ट भी यहाँ पर मिल जाएंगे। मैंने राजनांदगांव वाले भैया से बात किया, उनके यहाँ उपलब्ध रहते हैं। सिर्फ आपको कॉल बताना पड़ेगा कि क्या कमी है। तो प्रत्येक सामान यहाँ पर इनके यहाँ मिल जाएगा, आप जाकर परचेस कर सकते हैं। और यहाँ फिर 16 चैनल का शक्ति से दूर पड़ जाता डिजिटल है। साउंड प्रोसेसिंग वाला मिक्सर नए नए कंपनी ने उतार दिया है, क्योंकि यह अपडेटेड मॉडल है। इस मिक्सर से साउंड जो है अलग टेक्निकली फिल्टर होके निकलती है। और ऑक्सवेल स्टेबलाइजर है, और स्टेबलाइजर का भी काफ़ी दमदार रहता है, जिसका 19,500 रुपये इसका रेट है, जो कि लगभग 15 kV का 19,000 है, मतलब 15 kV का होगा। और 10 kV का रेट 16,000 है। लगभग हम इस वीडियो के माध्यम से पावर एम्प, स्टेबलाइजर, स्पीकर और
सभी चीज़ को कवरेज कर चुके हैं। अगर वीडियो अच्छा लगे तो मेरी वीडियो को लाइक एंड सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिएगा, ताकि ऐसे भविष्य में अच्छे अच्छे वीडियो लेकर आ सकूं और आपको दिखा सकूं। कुछ न कुछ कमी रह जाती है दोस्तों, कभी किसी को हम संतुष्ट नहीं कर सकते। शिव बोले उमापति महादेव शंकर शिव बोले उमापति महादेव शंकर शिव बोले उमापति महादेव बोले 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 शंकर शिव बोले उमापति महादेव शंकर शिव बोले उमापति महादेव शंकर शिव बोले उमापति महादेव बोले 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 शंकर शिव बोले उमापति महादेव शंकर शिव बोले उमापति। वीडियो के सेकंड सेटअप की ओर हम जाएंगे। आपका समय शुरू होता है अब 3, 2, 1 म्यूजिक।